Student, this is nursery class book subject English, पेज नंबर 2727 फोनिक साउंड ऑफ ओ। देखिए स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे फोनिक साउंड ओ। ठीक है, देखिए बच्चे, ओ जी ऑक, एल ओ जी लॉग, लॉग माइन लट्ठा, एल ओ जी सॉरी स्टूडेंट्स, जे ओ जी जॉग, ये जॉगिंग करने, जॉगिंग है। डॉग, डी ओ जी डॉग, ये डॉग है। ओ पी ओप, एम ओ पी मोप, ये मोप है। सी ओ पी कॉप, ये कॉप है। टी ओ पी टॉप, ये टॉप है। ओ टी ऑट, एच ओ टी हॉट, हॉट मीन्स गर्म, ये हॉट है। पी ओ टी पॉट, ये पॉट है। सी ओ टी कॉट, ये कॉट है। ओ बी ओब, एस ओ बी सोप, ये सोब है। आर ओ बी रोब, ये रोब है। सी ओ बी कोप, ये कोब है। ओ डी ओड, आर ओ डी रोड, ये रोड है। एन ओ डी नोड, ये नोड है। पी ओ डी पोड, ये पोड है। ओके स्टूडेंट, आपको इस वीडियो को लाइक और शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है।